भरवा करेले बनाने के लिए करेलों को ऊपर से हल्का हल्का छील लेना है। छीलने के बाद अंदर से पूरा अच्छे से खाली करना है। बीज को एक प्लेट में इकट्ठा करके करेलों को नमक लगाना है अच्छे से। उसके बाद उसको आधा घंटा धूप में रख कर उसका पानी निकालना है, फिर वॉश कर लेना है अच्छे से। और जो फिर बीज, प्याज, मिर्च और लहसुन को अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड करना है, पेस्ट बनाना है उसका। उसके बाद आपने जो करेले हैं उनको डीप फ्राई करना है, जो खाली करेले हैं। और फिर उसके बाद आपने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेके जीरा, सूखा धनिया और सौंफ और साथ ही जो वो पेस्ट तैयार हुआ है उसको अच्छे से भून लेना है। पूरी अच्छी तरह से भूनने के बाद इस मसाले को आपने करेले में भरना है। आपके करेले हो गए तैयार, वो इस तरीके से दिखेंगे और